तुमच्या समोर येत्या पाचवीची विद्यार्थी एक छोटीशी नाटिका सादर करत आहेत नाटिकेचे नाव आहे योग्य चुनाव आणि हा त्यांचा पाठ आहे हिंदी मधला तर त्या पाठाचं सादरीकरण ते करणार आहेत आणि तुम्ही त्याच्यातून चांगली मी नंतर तुम्हाला समजावून सांगणार की कोणत्या गोष्टीसाठी योग्य चुनाव होता आणि छान लक्षपूर्वक बघा आणि तुमच्या जीवनात त्या चांगल्या गोष्टी आणण्याचा प्रयत्न करा होशियार राजाओं के राजा महाराज मंगल से करता हूँ महाराज नहीं नहीं हम आपको सेवा मुक्त नहीं कर सकते जब तक आप अपने जैसा सेवा भावी परोपकारी ईमानदार मंत्री का चुनाव कर लीजिए तभी हम आपको सेवा मुक्त कर सकते है जैसे आपकी इच्छा महाराज सेवा किधर आओ जी मंत्री जी हर कार्य को बुलाओ क्या मंत्री जी। तुम्हें, तुम्हें मंत्री जी ने बुलाया है चलो मैं आता हूँ राज्य के नए मंत्री का चुनाव अगले गुरुवार को 11 बजे किया जाएगा गांव गांव-गांव में ढिंडोरा पिटवा कर आओ जो मंत्री जी।

आणि तो काढण्याचा प्रयत्न करत आहे एक दोघा मेटे आहेत दरबार मिट्या करना है मेरु धर्म क्या हुआ बाबा अरे बेटा ये मेरी गाड़ी किचड़ में फंस गई है अब इन बूढ़े हाथों में ताकत नहीं रही कि मैं इस गाड़ी को निकाल सकूं। कोई बात नहीं बाबा मैं आपकी मदद करूंगा तेरा भला होगा बेटा धन्यवाद बाबा तुमने तो मेरी बहुत मदद की इसके में कुछ पैसे रख लो नहीं नहीं बाबा मुझे पैसे नहीं चाहिए मेरी माने ने सिखाया है कि दूसरे लोग मुसीबत में फसने के बाद उनकी मदद करनी चाहिए तेरा भला होगा बेटा इकडे दरबार भरलेला आहे 11 वाजलेले आहे आणि सगळे जन बात की नवीन मंत्रीचा निवड होणार आहे मग काय होतं हो प्रणाम महाराज मंत्री जी बहुत सारे नव युवक दिख रहे हैं इनमें एक चुनाव कीजिए अब महाराज चुनाव तो हो गया है कब आप तो अभी आए हैं महाराज मैंने यो, योजना बनाई और बैलगाड़ी लेकर आया उसको किचड़ में फंसा दिया और मैं देखना चाहता था कौन मेरी मदद करेगा लेकिन किसी ने भी मेरी मदद कि... नहीं करी लेकिन एक ना... और वो मेरे जैसे ही ईमानदार और परोपकारी और सेवा भाभी है इसको ही आप नया मंत्री चुन लीजिए इसका नाम क्या है कर्मवीर है महाराज जो सामान्य व्यक्ति की पीड़ा से दुखी होकर उसे दूर करने का प्रयास करता है वही ऊंचे पद पर बैठने का अधिकारी होता है इसलिए आज से